जोहार, जय आदिवासी, जय सेवा। अवेरी गुड मॉर्निंग एंड हार्टी वेलकम टू वन एंड ऑल। आई एम इमेंसली प्राउड एंड ग्लैड, मुझे बहुत खुशी हो रही है और गर्व भी हो रहा है दैट कोर कम्युनिटी of all India Adivasi Employees Federation has taken up efforts to organize an important meeting comprising of active and constructive social representatives from throughout India. The majority has from South India and Central India, and some few representatives from North India also. Western is also supposed to arrive. One more thing, I feel that in spite of various states in our country, our countries are developing in such a fast way that becomes a very barrier in the development of a basic level of tribal community. And thus, All India Adivasi Employees Federation has decided So why not we should have a thorough discussion, and the meeting it was immediately called for discussion, planning, programming for the development of tribal community as a whole. Well, Honorable Chairperson, Professor Madhukar Uike, the President of All India Adivasi Employees Federation, National President of All India Adivasi Employees Federation, on the dais, Honorable Shri Vijay Kokade, National Secretary, All India Adivasi Employees Federation, another honorable member on the dais, Honorable Shri Deva Bhavar, Working President, National Working Presidents, All India Adivasi Employees Federation, some few honorable members are supposed to arrive within a short of time. The Vice President National, Honorable Sri Sudhakar Madavi, is taking a effort to speak detail about the program, instruct the program. I will definitely point out that there is urgent need of discussions, planning, finding solutions, implementations of ideas for development of tribal community. Not only tribal community, I would say a genuine tribal community. Because nowadays there is encroachment of bogus types also. And hence we have to check over such type of bogus entry. And thus the responsibility of genuine tribal people and the responsibility of All India Adivasi Employees Federation, the active representatives throughout India of All India Adivasi Employees Federation, has become a great responsibility to check over such type of encroachment, which hampers the development of our tribal community. Since Honorable Yashwant Malaya, Maharashtra President, recently arrived, I welcome him also. Since
We are so deeply involved in the social activities with body, mind, soul, heart, time and money that we did not realize the passions of time. जैसे जैसे समय बीतता गया हमें पता नहीं चला. And since 1967, finding the issues of tribal problems, the All India Adivasi Empire Federation got birth. All India Adivasi Empire Federation की जन्म हुआ 1967 21st December. सन्माननीय भूतपूर्व अध्यक्ष गुलाबराव जी गुरुवे साहब पहले अध्यक्ष थे ऑल इंडिया आदिवासी एम्प्लॉयज फेडरेशन के. फाइटिंग दिस एम्पल नंबर ऑफ दिस डिजी प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज श्री गुलाबराव जी को वो टुक एफर्ट to find a prepare a group of peoples to solve the issues and problems of tribals, especially Jammu tribal community. And hence, following the process of All India Adivasi Empire Federation, we are also on the same path, performing our duties and performing our work, following the personal service responsibility as well as the social responsibility. और हम लोग सब अलग-अलग states के एक साथ मिलजुलकर सच्चे आदिवासियों की जेनुइन ट्राइबल की समस्या को सुलझाने के लिए आज फिर से एकत्रित हुए हैं. मुझे इस बात का बहुत गर्व है और इसलिए मैं चाहूंगा अ बिग ऑडियो फॉर वी ऑल ज्वाइन टुगेदर फॉर द सेम कॉज. और इसलिए मैं कहूंगा एक जोरदार तालियों के साथ हम आप सबका है. हम तो दरिया है दरिया. मनोज जी दरिया का मतलब नदी होता है. हम तो दरिया है दरिया. हमें अपना हुनर मालूम है. हम तो दरिया है दरिया. हमें अपना हुनर मालूम है. जिस ओर चल दिए राह बना लेते हैं. जिस ओर चल दिए राह बना लेते हैं. Yesterday, on the arrivals of initial arrival of South Indian, the genuine tribal, active, constructive representatives, Mr. Rabindranath Tagore, Madavi, Duraiya Sahab, Suryaramji, and so many, 7 to 8 persons from South side arrived. Bahut khushi hui. Though we were not prepared about the rainy obstacle, बारिश का जो तकलीफ हमें होने वाला है इसकी हमें कल्पना नहीं थी. लेकिन फिर भी हमें मालूम था, हमें वो जरूर था. हम आदिवासियों में वो ताकत थी, वो शक्ति थी कि हमने एक बार ठान लिया तो हम पीछे नहीं हटते. और फिर इस निसर्ग के बारिश के सुहाने मौसम में मीटिंग को ऑर्गेनाइज करने के लिए सेंट्रल कमिटी ने एक बीड़ा उठाया. मुझे बहुत खुशी है यह बताते हुए कि इस देश को आज 75 वर्ष के ऊपर स्वतंत्र हो गए हैं. होने अमृत महोत्सव हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और पिछले 1-2 साल में जिस प्रकार की कोरोना महासंकट की आफत हमारे देश में नहीं पूरे विदेश में पूरे जग में आई. वी ऑल वेयर इतनी घबराहट
पूरे देश नहीं पूरा वर्ल्ड हाहाकार मच गया था कोरोना संकट के महामारी का अचानक आपदा जो हमारे बीच आई। हम लोग देश विदेश की तो बात छोड़ो, हम आदिवासियों की क्या हालत हुएगी इस बात का अंदाजा आप हम सब आज की परिस्थिति को देखकर लगा सकते हैं। और ऐसी परिस्थिति में भारतीय समाज के सबसे पिछड़ी समाज आज की परिस्थिति में हमारी जनरल ट्राइबल की सोसाइटी है गिनते में आती है। आदिवासी समाज के समक्ष वर्तमान काल में अनेक चुनौती अनेक प्रश्न सामने खड़े हैं और इस प्रश्न को सुलझाने के लिए ऑल इंडिया आदिवासी कांग्रेस फेडरेशन 1967 से लगातार आज 55 वर्ष पूरे हो गए और इस 55 साल में आदिवासी कर्मचारियों के साथ साथ आदिवासी समाज की समस्या को सुलझाने के लिए ऑल इंडिया प्लेस फेडरेशन ने कभी कोई कसर छोड़ा नहीं। हर फील्ड में, फिर चाहे सामाजिक हो, सोशल हो, सांस्कृतिक हो, कल्चरल हो, आर्थिक हो, इकोनॉमिक हो, धार्मिक हो, रिलीजियस हो, शैक्षणिक हो, एजुकेशनल हो, राजकीय हो, पॉलिटिकल हो, ऐसे सभी सामाजिक सांस्कृतिक आर्थिक धार्मिक शैक्षणिक राजकीय ऐसे सभी क्षेत्रों में जो भयंकर परिस्थिति निर्माण हो रही है कोरोना महासंकट के बाद कुछ ज्यादा ही हो गई है और सरकारें बदलते बदलते आज अपने आदिवासियों की जो प्रगति है किस प्रकार से रुक रही है बढ़ रही है रुक रही है बढ़ रही है ये हम सब इस देश के सबसे क्रीम टाइमर्स जो आज यहां पर मौजूद है जितने भी सर्विस होल्डर मैं समझता हूं कि ट्राइबल्स के देर आर दी मेंबर्स क्रीम मेंबर ऑफ दी सोसाइटी। अनेक एक जोरदार तालियों के साथ आप सबका मैं स्वागत करना चाहूंगा कि यू ऑल आर क्रीम मेंबर्स ऑफ दी जनरल ट्राइबल कम्युनिटी फ्रॉम थ्रू आउट इंडिया और इस भयंकर परिस्थिति से निपटने के लिए फिर भी आदिवासी कभी झुका नहीं। सच्चा आदिवासी समाज को आगे प्रगति की ओर ले जाने के लिए मौका मिलते ही हमने एक बार फिर से अपने विचार को सामने रखने के लिए केंद्रीय समिति ने आज 10 जुलाई रविवार को 2022 सेंट्रल कमेटी की मीटिंग ऑर्गेनाइज की। आपको यह बताने में मुझे बहुत ही दुख हो रहा है कि समस्या कितनी है उसी गिनती अगर लिया जाए तो बढ़ती हुई महंगाई प्राइस राइज बेरोजगारी अनएम्प्लॉयमेंट स्थानांतर नए कृषि कानून मजदूर व शेतकरी के आंदोलन रिजर्वेशन आरक्षण एजुकेशन शिक्षण ऑनलाइन प्रोसेस ऑफ एजुकेशन ऑनलाइन पद्धति के प्रश्न माइनर एंड मेजर लघु और कुटीर उद्योग बिजनेसेस की अधोगति और साथ में बोगस एंट्रीज की वजह से आदिवासियों का सच्चे ओरिजिनल जेन्युइन ट्रैवल्स का डेवलपमेंट करते हैं तो उनका उठाना इत्यादि चुनौतियों का निर्माण हो गया है। इस कारण भारतीय समाज के संरचना पर संवैधानिक हो कॉन्स्टिट्यूशनल हो पॉलिटिकल हो सोशल हो कल्चरल हो इकोनॉमिकल हो एवरी फील्ड का परिणाम देखते हुए इस गंभीर विषय पर चर्चा करने के लिए ऑल इंडिया आदिवासी प्लेस फेडरेशन की कोर कमेटी ने आज यह बैठक आयोजित की है। मुझे बहुत गर्व होता है जब मैं नाम लेता हूं धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा का। सन 1888 में आज से 145 साल पहले जन्म लिए उस महामानव ने जो स्वतंत्रता की बीज पैदा की उनको मालूम था जब तक हम आजाद नहीं होंगे तब तक भारत देश का आदिवासी विकास नहीं कर सकता डेवलप नहीं कर सकता। स्वतंत्र नहीं हुआ तो डेवलपमेंट भी नहीं होगा। बहुत ज्यादा समय नहीं लूंगा क्योंकि मुझे जैसे
सूचना दी गई है, बोलने के लिए तो कई बातें हैं, लेकिन यह बात उतनी सच्ची है कि 145 साल के बाद भी सन 1888 में जब भगवान महामानव दत्त बाबा बिरसा मुंडा जी ने क्रांति की, जल जंगल जमीन हमारा है, हमें हमारी जमीन जंगल की आजादी चाहिए, ये बोलने वाले लेखने वाले उसके सामने आए। और इसीलिए आज भी भारतीय संसद के मध्य स्थान पर बिरसा मुंडा का स्टैच्यू आपको देखने को मिलेगा। हम सबने उनको सत्कार करना चाहिए, हमने सबका नमन करना चाहिए। ब्रिटिश शासन से लड़ते लड़ते 1947 में भारत देश को आजादी मिली, भारत देश स्वतंत्र हो गया, लेकिन आज स्वतंत्रता के 75 वर्ष के बाद ही बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है मित्रों कि आज आदिवासी समाज स्वतंत्र नहीं हुआ है। हर क्षेत्र में सबसे पिछड़ा अगर कोई वर्ग है, समाज है, तो आदिवासी समाज है। और इस पिछड़ापन को दूर करने के लिए, इस जो अधोगति हमारी हुई है इसको दूर करने के लिए ऑल इंडिया आदिवासी एस्पिरेशन ने बीड़ा उठाया है, हैज टेकन अ फर्म डिसीजन टू राइट फॉर दी राइट, फाइट फॉर दी राइट्स, अपने अधिकार को, अपने कर्तव्य को पूरा करने के लिए ऑल इंडिया आदिवासी एम्प्लॉयज फेडरेशन ने जनरल ट्राइबल्स के कम्युनिटी के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बेड़ा उठाया है और विकास का रास्ता अपनाकर संगठित होकर, क्योंकि आज अगर आप देखेंगे, तुलना करेंगे, इफ यू कंपेयर विद द अदर सोसाइटी, आर ट्राइबल सोसाइटीज आर स्कैटर्ड, अपनी ट्राइबल सोसाइटी बिछड़ी हुई है, संगठित नहीं है। तो हमें ऑल इंडिया आदिवासी ट्रांसपोर्टेशन ने प्रण लिया है कि डेवलपमेंट के साथ साथ हम संगठित होकर आपसी जातिवाद को नष्ट कर किसी भी प्रकार की अवहेलना जो होती है उसे कम से कम कर वर्तमान परिस्थितियां वो सरकारी हालचाल के जो अनेक समाज की प्रक्रिया है यह कुर्सियों की है, शायद भविष्य में हम फिर से उगा हुआ सूरज देखने के लिए तैयार हो गए हैं और जरूर वो हम, मनोज कुमार जी मुझे पूरा विश्वास है हम आप सबके, रविन्द्रनाथ जी टैगोर जी आप, हम आप सबके सहयोग से जरूर, मिस्टर नेहरू मंडावी साहब हम आप सबके सक्रिय सहयोग से आज के इस मीटिंग में अच्छे डिस्कशन कर इस सारे विषयों पर, सोशल कल्चरल पॉलिटिकल इकोनॉमिकल एजुकेशनल एंड नंबर ऑफ अदर फील्ड डिस्कस करके आज तक जो ऑल इंडिया आदिवासी ट्रांसपोर्टेशन ने जो एक्टिविटीज की है उसके डिटेल्स आपको आने वाले समय में हमारे सम्माननीय सदस्य आपको देंगे, वो उस क्षेत्र में मैं ध्यान दिलाने वाला हूं। लेकिन आज की सबसे गंभीर समस्या सम्माननीय उपाध्यक्ष, नेशनल प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट ऑल इंडिया आदिवासी ट्रांसपोर्टेशन यहाँ उपस्थित हुए, हम जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत करते हैं। वर्किंग प्रेसिडेंट, आई कंक्लूड नाउ, मैं तुम हम सब भारतीय समाज की और आदिवासी समाज की वर्तमान के चुनौतियों को अच्छी तरह पहचानते हैं। मैं तुम हम सब इस आदिवासी समाज की चुनौतियों को अच्छी तरह पहचानते हैं। फख्र से सिपाही भी कहता है कि मैं खंजर की धार फरकना जानता हूं। अरे मेरे आज के इस केंद्रीय समिति चर्चा सभा में तत्न विचारवंत सामाजिक कार्यकर्ता के नेताओं फख्र से कहो कि समय की परिस्थितियों से हमें सामना करना आता है और हम तैयार हैं। जय सेवा, जय आदिवासी, जय।